अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये एलसीडी आई है आज एक। इसके अंदर मसला क्या है वो भी हम आपको दिखाते हैं, तो उसको कैसे हल करना है वो भी हम आपको बताएंगे। तो अभी आप वीडियो पे बने रहें, वीडियो पूरी देखिएगा। जी, तो ये हमने इसको ऑन कर लिया। तो ये आप देख रहे हैं, ये भी फ़िलहाल है इस वक्त में ओके है, मतलब आवाज़ भी इसकी ठीक है, पिक्चर वगैरह भी इसकी ठीक आ रही है। तो इसके अंदर मसला क्या है, ये थोड़ी देर बाद इसकी जो आवाज़ है ना वो आना बंद हो जाती है। तो ये आप देख सकते हैं अभी आवाज़ आना बंद हो गई है। तो इसके अंदर यही मसला है। तो चलो आप लोगों को ये इसका हल करके दिखाते हैं कि ये क्या मसला क्या है इसका। तो चलें, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी हम इसको खोल लेते हैं। जो मीटर के अंदर लग के आती है, मीटर वाली एलसीडी के अंदर वही सप्लाई लगी हुई है। तो सप्लाई में तो हमें फॉल्ट लग नहीं रहा, इसका फॉल्ट हमें लग रहा है इसका कार्ड के अंदर। तो अभी हम इसका कार्ड जो है वो चेक कर लेते हैं। अभी हम ये साउंड वाला आईसी लगा हुआ है CD 1517। तो अभी हम इसका ये साउंड वाला जो सा आईसी है ये हम तब्दील करके तो चेक करेंगे, क्योंकि ज़्यादा फॉल्ट जो है वो इसमें ही होता है। तो ये अभी हम इसका तब्दील करते हैं। तो आप लोगों के पास काफ़ी कोई ना कोई किसी एलसीडी का ख़राब कार्ड पड़ा हुआ होगा। तो ये तकरीबन नंबर सेम ही होता है लगा हुआ, तो आप उसमें से निकाल के तो इधर रिप्लेस कर लें। ये देखें, जैसे ये इसके अंदर से भी पहले हमने निकाल के तो लगाया हुआ किसी को। तो इसी तरह हम किसी और कार्ड में से निकाल के तो उसके अंदर लगाएंगे। तो वो लगा के तो फिर हम आपको दिखाते हैं। जी, तो अभी हम इसको ऑन करते हैं।
जी, तो अभी आवाज़ आ रही है इसकी, तो अभी हम इसको तकरीबन 1-2 मिनट चला के चेक करते हैं कि क्या फिर इसकी आवाज़ बंद तो नहीं हो रही।